दोस्तों, आपने चिड़ियाघर तो देखे होंगे जहां जानवर पिंजरे में बंद होते हैं और आप जालियों के अंदर से उन जानवरों को देखते हैं। पर दोस्तों, चीन में एक ऐसा चिड़ियाघर है जहां पर्यटकों को पिंजरे में बंद करके गाड़ी द्वारा चिड़ियाघर में घुमाया जाता है और यहां जानवरों को खुला घूमने के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि आप पूरा आनंद ले सकें। जब आप गाड़ी में घूमोगे तो जंगली जानवर आपकी गाड़ी के इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाएंगे और आपको गाड़ी को झपटते रहेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।